हाय फ्रेंड्स, मैं सूर्य भाई और यह वीडियो आप सूर्य सपोर्ट चैनल पर देख रहे हैं। तो इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं रेडमी फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम के बारे में। तो आपसे एक और बताना चाहता हूँ कि यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं, चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको यहाँ पे मोबाइल के सेटिंग का ऑप्शन दिख जाएगा ना, इस सेटिंग को ओपन कर लेना है आपको। सेटिंग ओपन कर लेने के बाद आपको चले आना है नीचे, ठीक है। नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे दिख जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन, ठीक है। यहाँ पे आपको दिखेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, ठीक है। इसको ओपन कर लेना है आपको। इसको ओपन कर लेंगे। ओपन कर लेने के बाद देखिए आपको यहाँ पे 3 ऑप्शन दिख रहा होगा। यहाँ मीडिया दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है मीडिया दिख रहा है, यहाँ पे रिंग टोन दिख रहा है और यहाँ पे अलार्म दिख रहा है, ठीक है। तो आपको ये यदि इसमें आपका यहाँ पे ऐसा हो गया होगा, इसका ये रिंग टोन आवाज़ है, ठीक है। ये रिंग टोन आवाज़ कम हो तो इसको रिंग टोन अपने अनुसार इसको मिनिमाइज कर सकते हैं। डिस्टेंस लगा जहाँ जितना आपको साउंड चाहिए उतना साउंड पर इसको फिक्स कर सकते हैं। यहाँ मीडिया है, जो मीडिया मतलब इसमें होता है कि अब गाना सुन रहे हैं ना, तो उसका आवाज़ यहाँ से कंट्रोल होता है, ठीक है। यहाँ से भी कम हो सकता है आवाज़, तो उसको यहाँ से आप ठीक कर सकते हैं। यहाँ पे जो अलार्म लगाता है ना, तो अलार्म का आवाज़ आपका जो कम बेस होता है ना, तो आपको यहाँ से उसको ठीक करना है। यदि आपका देखिए यहाँ से आपको जो अलार्म बजता है, अलार्म का आवाज़ यदि आपका कम होगा तो उसको यहाँ से आप बढ़ा सकते हैं, ठीक है। और यदि आप कॉल आता होगा तो कॉल आते वक्त आपका आवाज़ नहीं सुनाई देता होगा तो आपको ये रिंग टोन वाला ऑप्शन को बढ़ाना है, ठीक है। किसी को कोई बंदा कॉल करता है आपके पास तो उसका जो आवाज़ है ना, मोबाइल फ़ोन का आवाज़ जो दूर तक नहीं जाता होगा या यदि कम आता होगा तो इसके लिए आपको इसको बढ़ाना होगा। और एक और प्रॉब्लम है, देखिए आपको यदि मट हो गया होगा, बिल्कुल ही आपका आवाज़ सुनाई नहीं दे रहा होगा फ़ोन में, कोई बंदा कॉल करता है तो बिल्कुल ही आवाज़ नहीं सुनाई देता है, देखिए तो आपको यहाँ पे एक सेटिंग आपको दिख जाएगा। देखिए यहाँ पे ना साइलेंट मोड, ये प्रॉब्लम हो जाता है तो इस ये ऑन हो जाता है ना, तो देखिए यहाँ पे साइलेंट का ऑप्शन ऊपर दिख रहा होगा, यहाँ पे साइलेंट का ऑप्शन दिख रहा है, ये होता है तो इसको साइलेंट से हटा देना है आपको। और एक और आप यहाँ पे है साइलेंट मीडिया, ये छोड़िए, यहाँ पे देखिए यहाँ पे अगर डू नॉट डिस्टर्ब, ये भी यदि आप में ऑन होगा ना, यहाँ पे ऐसे ऑन होगा तो भी आपको जो कोई बंदा कॉल करेगा तो उसका कॉल आपके पास, जैसे कि आपको फ़ोन में आवाज़ ही सब बिल्कुल ही आवाज़ नहीं आएगा, तो उसको आपको यहाँ से ठीक करना है। इसको ऑफ़ कर लेना है यदि आप में ऑन होगा तो, ठीक है। और एक और भी ऑप्शन है, यहाँ पे नीचे आ जाएगा। नीचे आने के बाद देखिए आपको वाइब्रेट, इसको छोड़िए, यहाँ पे चलिए यहाँ पे देखते हैं साउंड इफेक्ट, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और देखिए एक और प्रॉब्लम है, यदि आपको में बिल्कुल ही आपका आवाज़ नहीं सुनाई देता होगा, माफ़ कीजिएगा, नीचे आ जा रहे हैं। ये वाला जो सेटिंग दिखा रहा है ना आपको, यहाँ पे जो सेटिंग आपको बता रहे हैं हम सेटिंग, उस सेटिंग से क्या होता है, चलिए आपको पहले उसमें चले जाते हैं, उसके बाद हम बताते हैं। आपको यहाँ चले आना है एसेसिबिलिटी में। कहाँ पे एसेसिबिलिटी, यहाँ पे है, ठीक है। ये वाला है, इसको ओपन कर लेना है आपको। इसको ओपन कर लेने के बाद आपको चलाना है हेयरिंग में। देखिए यहाँ पे हेयरिंग का ऑप्शन दिख रहा है 3rd नंबर पे, इसमें चल लेना है। इसमें आने के बाद देखिए हमारा ऑन था, इसको हम ऑफ कर लिए, ऑफ करके रखिएगा। और यहाँ से आप अपने अनुसार जितने भी आप बैलेंस करने को बोलते हैं, ठीक है। जो ऑडियो बैलेंस दिख रहा है ना, ये बैलेंस आ रहा है। बैलेंस में क्या होगा, देखिए यहाँ पे ऊपर की तरफ यहाँ पे एक आपका यहाँ पे स्पीकर दिया है और नीचे स्पीकर दिया है, 2 स्पीकर दिया है ना, तो दोनों स्पीकर को बैलेंस करने के लिए बोल रहा है। तो ये नीचे कीजिए तो आपको केवल नीचे वाला ये स्पीकर बजेगा, ऊपर वाला स्पीकर कम बजेगा। और आगे कीजिएगा तो ऊपर वाला स्पीकर अधिक बजेगा, नीचे वाला स्पीकर कम बजेगा। तो इसको मैं बैलेंस करके बीच में रखता हूँ कि दोनों स्पीकर मेरा सेम बजे, ठीक है। और ये मोनो जो ऑडियो दिख रहा है आपको, इस ऑडियो का काम क्या है कि देखिए इसको यदि ऑन कर लेते हैं ना, तो आपका जो स्टीरियो साउंड दिया है ना, हमारे फ़ोन जो है रेडमी नोट 10 चलाते हैं तो इस फ़ोन में स्टीरियो साउंड दिया है। तो स्टीरियो साउंड का मतलब है कि आवाज़ के अनुसार कम बेस देता है, ठीक है। कभी उसको कम करेगा, इसको कम करेगा और बढ़िया डॉल्बी की तरफ बढ़िया साउंड आएगा। और मोनो में, मोनो सबसे लो क्वालिटी का ऑडियो होता है, जिसमें दोनों सेम बजता है, उसमें कोई चेंजिंग नहीं आता है, कोई ऑडियो सुनने में भी कोई मज़ा नहीं आता है, ठीक है। इसको मोनो को हम ऑफ कर लेंगे और इसमें स्टीरियो साउंड दिया है, स्टीरियो साउंड को ऑन कर लेंगे। स्टीरियो साउंड ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है। फिलहाल हमें तो कोई डॉल्बी साउंड नहीं दिया है, मेरे में स्टूडियो ही दिया है स्टीरियो साउंड, तो उसको मैं ऑन कर लेता हूँ। तो मैं ऐसा करता हूँ कि वीडियो को अच्छी तरह समझ गए होंगे। यदि इस वीडियो में कुछ कमी आपको दिख रहा होगा तो कमेंट जरूर कर दीजिएगा, ताकि मैं आपके साथ अगले वीडियो लेकर आऊँ तो उस कमी को भी इस वीडियो में दूर कर सकूँ और वीडियो को अच्छी तरह से बना सकूँ। मेरा यही प्रयास रहता है कि मेरा जितने व्यूअर्स हैं उनको मैं अपने बात उनके तरफ अच्छी तरह से रख सकूँ और उनको अच्छी तरह समझ में आए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए जय हिंद। और आपसे एक और बता देना चाहता हूँ कि मेरा एक और भी चैनल है टीच सूर्य भाई के नाम से। उस चैनल में मैं शॉर्ट वीडियो बनाता हूँ। जो सेटिंग दिख रहा है, इस सेटिंग को मैं समझाने में यहाँ पे 4 से 5 से 6 मिनट के समय ले गया हूँ ना, उस वाले चैनल में मैं इसी सेटिंग को 10 से 15 सेकेंड का अंदर इसको सॉल्व कर देता हूँ। तो यदि आप कम समय में बेहतर जगह लेना चाहते हैं तो आपके लिए वो चैनल बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है।
उस चैनल का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप जाकर उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड उसे देख भी लीजिएगा कि अब कैसा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद। वीडियो को लास्ट तक बनाने के लिए धन्यवाद।